बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं सेल्फ बिलीफ। जैसा कि आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है, विंटर सीज़न स्टार्ट है, तो सबको नज़ला, खांसी, ज़ुकाम इस चीज़ के इन्फेक्शन है। तो आज हम उसके लिए एक रेमेडी तैयार करने लगे हैं। तो हम कावा तैयार करने लगे हैं। फ्लेम हम अपना ऑन कर लेंगे, एक पैन चढ़ा देंगे और इसमें डाल देंगे हम एक गिलास पानी। एक गिलास पानी हमने ऐड कर दिया। जब तक हमारा पानी बॉयल होता है हम बताते हैं इसमें क्या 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 जाएगा। अदरक लिया है मैंने, हाफ इंच के करीब स्लाइस कर लिया है। अदरक आपको पता है बहुत ताकतवर होता है, ये मैदे के अमराज को ख़त्म करता है और खांसी से बचाता है। बच्चों को, बड़ों को खांसी से बचाता है और चेस्ट इन्फेक्शन दूर करता है। अदरक वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है, ये हर घर में मौजूद होता है। अदरक डाल देंगे हम 2-3 स्लाइस। फ्लेम हम अपना हाई कर लेंगे कि हमारा पानी जल्दी से बॉयल होने आ जाए। इसके बाद हम बता दें आपको इसमें क्या जाएगा। लहसुन जाएगा। लहसुन आप ये एंटी बैक्टीरियल वायरस है, वायरस से बचाता है और दिल के अमराज से बचाता है और जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है और ये अंदर से भी स्ट्रॉन्ग करता है। अब दूसरी चीज़ हम इसमें डाल देंगे लहसुन। लहसुन हम अपने डालेंगे 3 से 4 जगह। ये हमने लहसुन डाल दिए। तीसरी चीज़ हमारे पास है सौंफ। सौंफ आपको पता है हर्बल है, ये हाजमा करता है और पेट के दर्द को, यानी थोड़ी सी सौंफ लेके मुंह पे रख लें, चबा लें, पेट का दर्द ठीक हो जाता है। सौंफ इसमें जाएगी हाफ टी स्पून। ठीक, तीसरी चीज़ हमारी आ गई सौंफ। सौंफ हम डाल देंगे हाफ टी स्पून। हल्दी जाएगी इसमें 1/4 टीस्पून। हल्दी आपको पता है जोड़ों पट्ठों दर्द के लिए कितने आरामदेह है। हाफ टी स्पून हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी हल्दी। पानी हमारा बॉईल होना शुरू हो गया, देखें कैसे कहवा तैयार होना शुरू हो गया। और लास्ट चीज़ जाएगी हमारी ये ग्रीन टी। ग्रीन टी अगर आपके पास खुली है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। हम इसमें ऐड कर देंगे अपने दो साशे, ये हम इसमें ऐड कर देंगे अपने ग्रीन टी के साशे। आपके पास अगर खुली है तो नो प्रॉब्लम, आप वो डाल सकते हैं। अभी हम इसे 5 मिनट तक इसे पका लेंगे अपने हाई फ्लेम में पिए और इंशाल्लाह खांसी, नज़ला, ज़ुकाम जिसको भी कंप्लेन है इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। ये देखिए हमारा कहवा तैयार हो गया। ये आजकल जो विंटर चल रहा है सबको नज़ला, खांसी, ज़ुकाम की शिकायत है। कहवा पिए इंशाल्लाह सब शिकायत दूर करते हैं। ये मज़ेदार सा कहवा हमारा हो गया रेडी। आप चाहें तो इसमें शहद ऐड करके पी सकते हैं या आप नींबू डाल के पी सकते हैं, जैसे आपको पसंद है। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह हाजिर होते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।